अगर आप यूट्यूब या इंस्टाग्राम के लिए वीडियो बनाते हो तो ये वेबसाइट आपके बहुत काम आएगी। तो यहाँ से नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। इससे पहले बता दूँ मैं, अगर वीडियो पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो चलते सीधे फ़ोन की स्क्रीन पे। तो फ़ोन पे आने के बाद सबसे पहले जाएंगे क्रोम ब्राउज़र पे। क्रोम ब्राउज़र पे जाने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे माई स्टंट्स। माई स्टंट सर्च करने के बाद ये वेबसाइट दिखाई दे रहा है, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको ये सारा साउंड इफेक्ट यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, कोई सा भी डाउनलोड कर सकते हो। आपको सुनाता हूँ कैसा है। आप कोई सा भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। जैसे आपको चाहिए माउस क्लिक वाला, तो यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे। सर्च पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे माउस। माउस लिखने के बाद यहाँ पे आ जाएगा, थोड़ा वेट करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो आ चुका है। इस पे माउस क्लिक साउंड क्लिक करेंगे। मेरा नेटवर्क स्लो चल रहा है, आपको अभी सुनाई देगा। पहला नहीं चल रहा है तो दूसरे पे क्लिक करेंगे। अब दूसरा भी नहीं चल रहा है। ये देखो सुनाई दे रहा है ना। तो इसे डाउनलोड करने के लिए माउस क्लिक साउंड पे क्लिक करेंगे। ये व्हाइट के नीचे जो माउस क्लिक साउंड लिखा है इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड MP3 लिखा है, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डाउनलोडिंग हो चुका है। मुझे एक और साउंड इफेक्ट चाहिए तो मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। यहाँ थोड़ा साइड से कट करेंगे। मुझे चाहिए फा वाला। यहाँ सर्च पे क्लिक करेंगे। ये देखो ब्लैक कलर में बेल आइकन दिखाई दे रहा है, इस पे क्लिक करेंगे नीचे फा पे। यहाँ थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ डाउनलोड MP3 दिखाई दे रहा है, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ से कट करेंगे। कट करने के बाद आप कोई भी एप्लीकेशन से अपना वीडियो अगर एडिट करना चाहते हैं तो आपको चलो बताता हूँ कैसे एडिट करते हैं, कैसे लगाते हैं साउंड इफेक्ट अपने वीडियो में। मैं VN से एडिट करता हूँ अपना वीडियो। VN खोलने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। मैं अपना वीडियो ले लेता हूँ जिस वीडियो में आपको साउंड इफेक्ट लगाना है। प्लस पे क्लिक करेंगे, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ अपना वीडियो ले लेंगे। जिस वीडियो पे साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हो वो वीडियो ले लेना। मैं आपको बताने के लिए ये वीडियो ले रहा हूँ 13 सेकंड का।
देख लेना, जैसे आपको जहाँ पे एडजस्ट करना वहाँ पे लगा सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं लगा दे रहा हूँ। यहाँ म्यूजिक वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ फेवरेट पे क्लिक करेंगे। फिर फेवरेट में नहीं है, फिर योर में क्लिक करेंगे। योर में क्लिक करने के बाद यहाँ आप अपना म्यूजिक यहाँ सेव कर सकते हो। ये देखो, जो मैंने डाउनलोड किया है उसे यहाँ यूज पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा होल्ड करके स्क्रॉल कर लेंगे जहाँ पे आप वीडियो में लगाना चाहते हैं। आपका वीडियो बन के रेडी हो चुका है, तो यहाँ एक्सपोर्ट कर लेंगे। आपका वीडियो बन के रेडी हो चुका है। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।